हाँ तो वैसे तो आजकल बहुत सारी स्थिति खराब चल रही है, पता नहीं क्या हो गया। गन बहुत देर की उठा ली थी पर गन, अब देखिए चलो डीवीएस गन से तो बंदे को मार ही दूंगा, पर पता नहीं बंदे कहाँ है। बंदे उस पहाड़ी पर लग रहा है, टावर के पास देखना पड़ेगा। फटाफट से बंदे के पास जाता हूँ, पेटी बनाता हूँ। पेटी बना कर और भी काम देखने, फटाफट से पेटी बनानी होगी। बंदे कहीं बंदे के काफी लोग के जाना होगा। बंदे देख रहा है, मार वायर है तो एक शॉट की जरूरत करो। आज भी क्या भाई, आज भी क्या भाई, आज भी क्या भाई, ताब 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 ताब।